दोस्तों, क्या कभी आपने एलोवेरा के फूल के बारे में सुना है? अगर नहीं भी सुना तो आज की इस वीडियो में हम आपको बता देते हैं। दोस्तों, जो एलोवेरा के फूल होते हैं वो बहुत ही चमत्कारी गुणों से भरपूर होते हैं। ऐसे में दोस्तों, इस जानकारी को हासिल करने से पहले कमेंट सेक्शन में हाँ या ना में उत्तर जरूर दें। क्या आपके घर में एलोवेरा का पौधा लगा है या फिर नहीं? दोस्तों, जो एलोवेरा के पौधे का फूल होता है वो एक पौधे में 2-3 साल बाद देखने को मिलता है। एलोवेरा की जितनी खासियत होती है वो इस फूल के अंदर ही होती है। अगर आपके घर में एलोवेरा का पौधा है और उसमें फूल आ गया है तो आपके घर में बरकत होने से कोई नहीं रोक सकता। तो दोस्तों, आपको अगर ये